कॉफ़ी के साथ। सो अस्सलाम वालेकुम, माय न्यू व्लॉग। अच्छा तो भाई उठ तो मैं काफ़ी देर से चुका था, लेकिन आज कल रात को शायद जो है ना इधर कहीं पे बिजली गिरी है, मुझे अभी पता नहीं, मैं बाहर नहीं गया। ऐसे बिजली गिरी और झट से लाइट चली गई है सारी। तो तब से लाइट गई थी और अभी तक लाइट नहीं आई, और मेरे मोबाइल की बैटरी भी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। और ये मैं किसी के मोबाइल से भी बना रहा हूँ, मेरा मोबाइल इस टाइम ऑफ पड़ा है। होप कि लाइट आ जाए और मैं अपने मोबाइल की बैटरी चार्ज वगैरह कर लूँ, क्योंकि फिर बारबेक्यू के लिए भी जाना है। तो तब उधर तो मुझे किसी का मोबाइल नहीं मिलना, मुझे अपने मोबाइल से शूट करना पड़ेगा। तो इसलिए अगर लाइट आ गई तो यार मैं बैटरी चार्ज कर लूँगा, और बैटरी चार्ज हो जाएगी तो फिर बारबेक्यू का सारा सीन रिकॉर्ड करेंगे। सो आज का सीन कुछ ऐसा है कि हमने कल का बारबेक्यू का प्लान बनाया था, और बारबेक्यू का प्लान बन चुका है और सब कुछ रेडी है। गोश्त मैरिनेट हो चुका है, मुझे रात को खबर मिली थी हैदर से, और उसने पिक वगैरह सेंड की। गोश्त मैरिनेटेड है, सब कुछ तैयार है, और आज 7 बजे बारबेक्यू का प्लान है और बोनफायर का प्लान है। सो काफ़ी एक्साइटेड होने लगे आज। अच्छा तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मौसम इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। तो हमारा टाइम था 6 से 7 बजे जाने का, मतलब उधर 7 बजे हमने स्टार्ट कर देते थे प्रोग्राम। तो 7 बजे मतलब अब मैं अभी टाइम हुआ है तकरीबन 5 बजे। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं अभी से निकल जाऊँ, क्योंकि अगर बारिश आ गई तो मेरे लिए जाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ अभी पहुँच जाऊँ उधर, क्योंकि बाकी जितने भी हैं वो सारे शहर से आएंगे, उनके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। एक मैं ही हूँ जो जिसने इधर से गांव से जाना है। निकलते हैं, फिर कई प्रोग्राम कैंसिल ना हो जाए, या फिर मुझे व्हाट्सएप पे सिर्फ स्टेटस ना देखने पड़ जाए उनके, और मेरा प्रोग्राम ना रह जाए। तो जल्दी फिर निकलते हैं, लेट्स गो। हाँ तो भाई क्योंकि गांव में रहते हैं तो फिर गांव में रहने के कुछ फ़ायदे भी होते हैं, जिनमें कुछ फ़ायदों में ये फ़ायदा है, चेक करो बस यार। अच्छा जैसा कि मैंने पहले बताया था कि टाइम 7 बजे का है उधर का, 6 बजे का वैसा सबको बोला था कि इकट्ठे होते होते हमें 7 बज जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान नहीं है, क्या करें। तो 6 बजे का टाइम दिया है वैसे, और 7 बजे वैसे उधर पहुंचना है सब ने। तो अब टाइम हो रहा है जाने का, क्योंकि टाइम हो चुका है 6 तक, नहीं तकरीबन 5:15 हो चुके हैं। तो अब 5:15 हो चुके हैं, मैं इधर से निकलता हूँ। तो अब जाते हैं फैक्ट्री एरिया में, क्योंकि टाइम हो रहा है ज़्यादा, तो मुझे उधर पहुँचना है जल्दी से जल्दी, और देखना है कि उधर अभी क्या चल रहा है, अभी फैक्ट्री फाड़िग हुई है कि नहीं हुई, क्या सीन है। तो चलते हैं। और ये है सी भाई, कोई भी गड्डी ठहरन नहीं देगी यार। और ये आपको पता है जो चोरों वाली तस्वीरें बनाते हैं, ये वो है। भेज रही मैं बाहर आके मैं ही कोई काम शामिल नहीं किया है, आंदिया सारी मेरे सिर पीर होने ही वीडियो को पूछ के बना जाता है। तुझे पता है कितना बड़ा जुड़े बंद कर। अगर कोई गाली वगैरह दी आपने तो भाई आपके डायरेक्ट घर में जाएगी फुटेज, तो इसलिए सोच समझ के बोले आप। बाय द वे हैदर इज़ अ स्वीट गाय, वो कभी गाली नहीं दे सकता, ये हम जानते हैं।
एरिया में आए 1.25 घंटा हो गया और 2 बंदे हमारे अभी तक नहीं आए, उनका भी इंतज़ार हो रहा है। तो वो हर आधे घंटे बाद हमें ये कहते हैं कि हम बाहर खड़े हैं, लेकिन अभी तक नहीं आए। तो देखते हैं अभी क्या आते हैं कि नहीं। और हाँ जी, ये वो इंसान है जिसकी इस घड़ी को नज़र लगी है, ये आपके सामने बैठा है। हाँ, गौर से देखिए इस शख्स को। और ये भाई आग लगा दी, आग लगा दी। है जरूर तुम्हें बात करना भाई। वो कह रहा था ये भी छोटियां और बड़ियां करा। और ये तलहा भाई सामने बैठे हुए हैं आपके, जिन्होंने 6 बजे हमें 5 मिनट बोला था और 6:30 बजे भी हमें 5 मिनट ही बोला था और 7:30 बजे हमारे पास पहुंचे। ये और वो पीछे बैठे फैसल भाई पहुंच तो गए हैं ना। आपको और क्या चाहिए था? तलहा भाई चाहिए था, मिल गया। लेने जा रहे हैं रोटियां वगैरह। और ये 3 लोग, इनको पोलियो है इसलिए ये तीनों नहीं जा सकते, स्पेशली ये बंदा। मैं जा तलहा भाई अब जा रहे हैं बाहर से रोटियां वगैरह और लेने और बोतलें वगैरह जो भी इन्हें चाहिए। क्या क्या लेके आना है? बोतलें हैं और रोटी हैं और उसके अलावा मुझे कुछ याद नहीं है। मायोनीज, तो चाय। अभी चल के ना तो फिर पता चलेगा कि हमें क्या लाना है। हाँ, ठीक है, तो चले चलते हैं। चलते हैं फिर। गिलास के लिए सॉरी असीब भाई। शीशे का गिलास तोड़ने के बाद अब हम बाहर आ चुके थे। सवादोल तो जैसा कि आप देख सकते हैं बोतलें वगैरह हम ले चुके हैं और अब डिस्पोजेबल गिलास वगैरह वो हम लेने लगे। हाय हाय हाय। So, ये बारबेक्यू के बाद के सीन है। बोलो इधर इंग्लिश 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 इंग्लिश। अच्छा तो बारबेक्यू प्लान करने के बाद अब हम यहाँ पर चाय वगैरह पीने के लिए आए हैं। तो हमारी चाय आने पे भी टाइम लग रहा है, तो देखते हैं अभी। हल्का नहीं होना बस। हैदर भाई हल्के होते हुए